इसे देखकर आप सोच रहे होंगे कि एक फ्लेमिंगो ने दूसरे फ्लेमिंगो के सिर में चोंच घुसा रखी है और बच्चा उससे निकलने वाले खून को पी रहा है। और आप बिल्कुल सही सोच रहे हो, बस ये लाल सी चीज खून नहीं बल्कि क्रॉप मिल्क है। दरअसल फ्लेमिंगोस एल्गी बहुत खाते हैं जिसमें कैरोटीनॉइड्स पिगमेंट होता है, जिस कारण उनके दूध का रंग लाल हो जाता है। और ये दूध स्तनों से नहीं निकलता बल्कि माँ और बाप दोनों के डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से निकलता है, इसीलिए इसे क्रॉप मिल्क कहते हैं, जिसे फिर वो पेट से बाहर निकालकर कुछ इस तरह अपने बच्चे को पिला देते हैं।